अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, ये एक होमेज यूपीएस है 1002 मॉडल और 12 वोल्ट का। ये मुकम्मल तौर पर डेड है। इसको मैं सप्लाई के साथ कनेक्ट करता हूँ। ये मैंने कनेक्ट कर दिया और इसको ये ऑन नहीं हो रहा। ये मुकम्मल तौर पर डेड है। इधर वोल्ट आ रहे हैं। ये मैंने सप्लाई के साथ कनेक्ट किया है। इसको कैसे ठीक करें, इसका बहुत आसान ट्रिक है। आप वीडियो को फ़ौरा देख लीजिए। इसका ये मसला हम पहले चेक करते हैं। इसका जो ये मेन जगह है इसका, पहले हम चेक करेंगे इसको। यहाँ से इसको साफ करते हैं। इसमें ये लगा है फ्यूजिबल 2 ओहम का, ये ठीक है। और इसमें ये मुझे ख़राब लगता है। इसमें आप देख सकते हैं ये ख़राब है इसका। ये वाला ये मेरे पास पड़ा है 2 और 2। ये 2.2 ओहम का है। ये मैंने लगाया 2.2 ओहम का। अब मैं इसको चेक करता हूँ।
ये मेरे पास सप्लाई है 60 वोल्ट का और 5 एम्पेयर का। और ये हो गया ठीक। इसको हम चार्जिंग पे लगाते हैं। मैं लगा दी हूँ चार्जिंग पे। इसको मैंने चार्जिंग पे लगाया। आप देख रहे हैं ये शिफ्ट हो गया चार्जिंग पे। और ये 1.5 UPS था, इसमें ये जो 2.2 का रजिस्टेंस था ये ख़राब था, इसका चेंज करने से ये ठीक हो गया।